लाइट कम लगा रखो राव। यही देख ले। हाँ कमेंट लगा रहे हो क्या? जमीन काठी पड़ रही है। बाहर बाहर चला रहे। हाँ काठी पड़ी। इन मैसे कुदाड़ी चला रहे के कम मैं तेरे जाओ पड़ेगा फिर। इन घेरे ला देख। मतलब जमीन काठी ज्यादा पड़ रही, इनमें से लाना पड़ेगा। हाँ देख मछलो बराबर